भगवान झुलेलाल मंदिरातील दानपेटी उघडण्यावरून दोन गटात झालेल्या वाटातून उदासी अन छतिया परिवाराविरोधात धुळे शहर पोलीस स्टेशन येथे दाखल झालेला गुन्हा रद्द करावा या मागणीकरिता सिंधी समाजाच्या वतीने पोलीस अधीक्षकांना निवेदन देत मागणी करण्यात आली आहे दर तीन महिन्यातून भगवान झुलेला मंदिराची दानपेटी सर्वच समाज बांधवांच्या उपस्थितीत उघडली जाते या महिन्यात देखील दानपेटी उघडण्यासाठी सर्वच समाज बांधवांना एस एम एस करण्यात आला होता मात्र दानपेटी उघडत असताना कमल लुंड रोहित लुंड दीपेश लुंड रु हितेश रोहिडा अजय रोहिडा यांच्यासह इतरांनी मंदिरात येऊन आरेराबी केली यातून वाद निर्माण होऊन दोन गटात थाण्यामार्या झाल्या या वादातूनच कमल लुंड यांच्या फिर्यादीवरून गुलशन उदासी कमल उदासी डॉक्टर ओमप्रकाश उदासी प्रकाश छेतिया दीपक छेतिया यांच्यासह इतरांवर शहर पोलीस स्टेशन येथे गुन्हा दाखल करण्यात आला होता लुंड यांनी खोटा गुन्हा दाखल केला आहे असा आरोप करत दाखल गुन्हा रद्द करण्याची मागणी माजी नगरसेवक गुलशन उदासी यांनी केली आहे मैं गुलशन ओम प्रेस अध्यक्ष पूर्व पंचायत ट्रस्ट खोल दिया आठ तारीख को बाबा दुल्ला मंदिर ट्रस्ट की ओर से हर तीन से चार महीने में हम दान पेटी खोलते हैं आठ तारीख को हमने व्हाट्सएप के माध्यम से सोशल मीडिया पे मैसेज डाला कि रात को आज दान पेटी खोलने वाले हैं जिसमें भाई को पैसे भोजनी सेवा का काम करना है मंदिर में आए आठ तारीख को रात को साढ़े बारह से एक बजे के बीच में हितेश लक्ष्मीचंद चंद रोएड़ा मंदिर में आने के बाद सबको गाली गलौज कर रहा है गाली गलौज मन हम मना कर, कर रहे हैं गाली गलौज क्यों कर रहा है उसके बाद उन्होंने कमल तार्यामल लुंड दीपेश सोभराज लिलवानी, रोहित लिलवानी, सोभराज तार्यामल लुंड किशोर तार्यामल लुंड रोहन लीलवानी शेखर लीलवानी और अजय रोएड़ा रोह पीयूष पीयूष मीलवानी ये सब मंदिर में आते लकड़ी डांडे चाकू लेके हम सब को सब पर अंधाधुध पार करते हैं स्प्रे कर रहे हैं उसके बाद भी हम सभी हमारे चार लोग जख्मी थे मेरे तीन भाई थे हमारे झूला मंदिर का चल गया उनके उनके लड़के वो भी एडमिट थे उसके बाद भी हमारे चार लोगों को लगने के बाद भी आखिर पुलिस प्रशासन ने हमारे ऊपर भी गुना दाखिल कर दिया आज हम एस पी साहब से वही मांग करने आ रहे हैं कि जो तो आरोपी है वो सब फरार है और दुनिया में शहर में घूम रहे इसके आशीर्वाद से घूम रहे इसकी मेहरबानी से दुनिया में घूम रहे हैं अभी तक उनके पर कोई कार्रवाई नहीं हुई और कल जब हमने व्हाट्सएप पे मैसेज डाला भाई सबको निवेदन देना है एस साहब को तो हितेश रोहड़ा कमल रोहेड़ा लोगों को दमदाटी कर रहे हैं मैं निवेदन देंगे कोई नहीं जाए तो तुमको छोड़ेंगे नहीं आज हमारे झुला मंदिर के भगवान के पंद्रह जुलाई से लेकर पच्चीस जुलाई पच्चीस अगस्त तक उपवास चालू हुए इन्होंने उपवास में अपनी घटना घट सकती है तो मेरी एस साहब तब आज वही निवेदन करने आए वे आरोपी को तत्काल अटक करें और हमको न्याय दें धन्यवाद यह गुलशन उदासी प्रकाश छेतिया ओम प्रकाश उदासी सिंधी समाजवां मोटर संख्या में उपस्थित होते प्रतिनिधी सुम माझा महाराष्ट्र न्यूज धुळे